नमस्कार, मैं अजय गुप्ता राहत इंस्टीट्यूट की तरफ से आज आपके लिए एक फाइनल टिप्स लेके आया हूँ। ये टिप्स आपको उस एग्ज़ाम में काम देंगी जिसकी आप बहुत देर से तैयारी कर रहे हैं, मतलब PSSB के टाइपिंग टेस्ट की। ये टिप्स उन बच्चों के लिए स्पेशल हैं जिन्होंने कम से कम पिछले 4-5 महीने से टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं और आज वो मुकाम आ चुका है। अभी थोड़ी देर पहले एडमिट कार्ड का लिंक भी जनरेट हो चुका है। यदि इन टिप्स को बच्चा ध्यान में रखेगा तो मेरे हिसाब से 100% श्योर उसका टाइपिंग टेस्ट क्लियर होगा। और यदि इनमें से कोई एक पॉइंट भी उसने मिस कर दिया, मे बी वही एक पॉइंट उसके लिए उसको इस टाइपिंग टेस्ट से दूर ले जाए। कुछ ज़्यादा खास बातें नहीं हैं, लेकिन ध्यान देंगे तो बहुत ही ज़्यादा खास बातें भी बन सकती हैं उसके लिए। ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है, लेकिन यदि आप अपना टेस्ट क्लियर करना चाहते हैं, टाइपिंग टेस्ट PSSB का, जो कि 22 जुलाई से शुरू होने जा रहा है, तो कृपया इस वीडियो को अंत तक देखें। पॉइंट नंबर 1, मेरा ये मानना है कि इसमें आपकी मिनिमम रिक्वायरमेंट है 30 वर्ड्स पर मिनट और एक्यूरेसी एटलीस्ट 92%। यदि हम इससे नीचे जाते हैं तो हम डिस्क्वालीफाई होते हैं, और यदि हम इससे अच्छा परफॉर्म करते हैं तो मुझे लगता है कि हमें कोई उसकी वेटेज नहीं मिलने वाली। तो क्यों ना हम अच्छे के चक्कर में मिनिमम को भी भूल जाएं। हमारा कॉन्सेंट्रेट सिर्फ रिजल्ट में ये आना चाहिए कि हमने इस एलिजिबिलिटी को पास कर लिया है, मतलब कि 30 वर्ड्स पर मिनट और एक्यूरेसी 92%। हमें इससे ज़्यादा निकाल के कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं होने लगा, लेकिन इसमें से किसी एक फैक्टर को भी ज़्यादा निकालेंगे और उसके चक्कर में दूसरा फैक्टर कम हो गया। मान लीजिए मेरी स्पीड निकली है 40 वर्ड्स पर मिनट, लेकिन मैंने उस 40 वर्ड्स पर मिनट को निकालने के चक्कर में अपनी एक्यूरेसी हैम्पर कर दी, मतलब कि वो 92% से भी बिलो आ गई, तो मुझे उस टाइपिंग स्पीड को निकालने का कोई भी बेनिफिट नहीं हुआ। इसलिए मैं आपसे यही गुजारिश करूंगा कि आप अपना मिनिमम लेवल यहाँ तक मेंटेन करें, इससे ज़्यादा हम आगे बढ़ने की कोशिश न करें। दूसरी बात, हम अपने जो कपड़े हैं वो बहुत ही लूज पहन के जाएं, लेकिन हों वो फॉर्मल, जो दिखने में अच्छे लगें, ताकि आप कंफर्टेबल फील करें। हम कहीं से भी अपने आप को कपड़ों के हिसाब से अनकंफर्टेबल फील न करें। एग्जाम्पल, गर्मी बहुत है, यदि हम शूज़ पहन के जाते हैं और यदि हम नीचे सैंडल पहनते हैं तो मुझे लगता है इन दोनों में काफ़ी फ़र्क है। नेक्स्ट पॉइंट, जैसे कि मान लीजिए आज मुझे प्यास बहुत लगी, मैंने पहले कहा गर्मी बहुत ज़्यादा है और मैंने जल्दी में ठंडा पानी पी लिया। ठंडा पानी पीने के चक्कर में यदि मेरी गला खराब हो जाता है, मुझे खांसी की शिकायत हो जाती है, तो जाहिर सी बात है मैं उसे ठीक करने के चक्कर में कोई ना कोई कफ सिरप भी लूँगा, कोई ना कोई एंटीबायोटिक लूँगा या एंटी एलर्जिक मेडिसिन लूँगा, जो कि हमारी बॉडी को थोड़ा सा अनकॉन्शियस करती है, जिसे हम कहते हैं कि वो माइंड को रिलीफ देती है। ये इस टाइपिंग टेस्ट के लिए हमारी बॉडी बिल्कुल एनर्जेटिक होनी चाहिए। ये वो छोटी बातें हैं जिन्हें बच्चा ध्यान में नहीं रखता। इससे यदि मैं अगला पॉइंट बात करूं, हमारा यदि एग्ज़ाम सेंटर हमारी होम सिटी से दूर आया है तो क्यों ना हम वहां पे कम से कम एक दिन पहले पहुंचने की कोशिश करें। इसका कारण क्या है, ताकि हमने जो टाइपिंग टेस्ट अपनी बॉडी से परफॉर्म करवाना है, अपनी उंगलियों से, अपने हाथों से, उसको हम प्रॉपरली रेस्ट दे सकें। अपनी जो डॉक्टर के हिसाब से मिनिमम 6 आवर्स की जो नींद है हम उसको पूरा कर सकें। अपनी बॉडी की एनर्जी को हम अपने सफ़र में ज़ाया ना होने दें। अब यदि कोई बच्चा एक दिन पहले भी नहीं जाता और वो सेम डे जाता है, तो मेरी उस बच्चे से ये गुजारिश है कि वो अपना, यदि उसका शेड्यूल लंच टाइम का है तो वो लंच हल्का ले, यदि उसका मॉर्निंग सेशन में एग्ज़ाम है तो वो ब्रेकफास्ट हल्के से हल्का ले। यदि कोई बच्चा खाने पीने का शौकीन है तो वो कम से कम 2-3 दिन पहले इन चीज़ों को अवॉइड करे। यदि किसी बच्चे ने जिम ज्वाइन कर रखी है या वो हैवी वेट लिफ्टर है तो इन चीज़ों को वो अवॉइड करे। ऐसा ना हो
कि कहीं हम अपनी किसी बॉडी की किसी नस को हिलजुल कर बैठे जो हमें अनकंफर्टेबल फील करे, क्योंकि हमारी बहुत महीनों की मेहनत है जो सिर्फ एक छोटी सी हरकत के कारण वो हमें अपनी सरकारी नौकरी के मुकाम से दूर लेकर चली जाएगी। और यदि मैं टेक्निकल पॉइंट्स की तरफ ध्यान दूं, तो यदि आपके पास कोई ऐसा कीबोर्ड है जिसको आप बहुत पहले से प्रैक्टिस कर रहे हैं अपने घर पे, लेकिन वो USB होना चाहिए, उसे अपने साथ लेकर जाना न भूलें। मेरा ये भी मानना है कि जब भी आपका टेस्ट है, आप कृपया उससे 12 घंटे पहले, कम से कम 12 घंटे पहले टाइपिंग प्रैक्टिस को करना छोड़ दें। कई बच्चे क्या करते हैं, वो जिस दिन आपका टाइपिंग टेस्ट है उस दिन से पहले 1 या 1.5 या 2 घंटे पहले वो अपनी टाइपिंग की प्रैक्टिस को फिर से करने की कोशिश करते हैं। खुदा ना खास्ता यदि उसका जो नॉर्मल रूटीन में रिजल्ट आ रहा था उस 1 घंटे में उसका रिजल्ट ना आ पाया, या उस टाइपिंग टेस्ट में वो अपना वो रिजल्ट ना दिखा पाया, तो वो डिमोरलाइज हो जाएगा, जिससे उसको ये लगेगा कि यार आज मेरी स्पीड निकली नहीं, कहीं ऐसा ना हो कि मेरी स्पीड मेरी एग्जाम में भी ना निकले। तो कृपया अपने टाइपिंग टेस्ट को 12 घंटे पहले अपने फाइनल एग्जाम से पहले करना छोड़ दें और अपने आप को जस्ट चिल करें, अपने दोस्तों के साथ उन 12 घंटे को एंजॉय करें, अपनी नींद को पूरा करें। यदि आप कोई प्रॉपर अपनी मेडिसिन ले रहे हैं जो डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब कर रखी है, हमें कुछ इस तरह की मेडिसिन चल रही है, उसे आप आवश्यक लें। कोई एसिडिटी की दवाई चलती है, आपकी मेडिसिन चलती है, उसे अवॉइड न करें, क्योंकि पहले से ही बंदा कीबोर्ड की आवाज़ सुन के बच्चा काफ़ी नर्वस फील करता है, और ये जो चीज़ें हैं ये हमें उसके साथ मतलब इस तरह की हमारी बॉडी को अनकंफर्टेबल फील करवाएंगी, जिससे कि हम अपने रिजल्ट से दूर चले जाएंगे। लास्ट में मैं एक चीज़ ये कहूँगा कि यदि हो सके, पॉसिबल है, तो एक दिन पहले अपने टू व्हीलर को यूज़ करना छोड़ दें। खुदा न खासा यदि हमारे आर्म्स पे, उंगलियों पे, गुट पे यदि जोर पड़ता है, या हम जिसे कहते हैं कि मांस फट गया, हमारी नसें खिंच गई, तो हमने टाइपिंग एग्ज़ाम तो अपनी उंगलियों से ही देना है, अपने हाथों से देना है, फिर हम उसको कैसे परफॉर्म कर पाएंगे। और यदि हमारे इसके अलावा किसी और बॉडी पार्ट में थोड़ी बहुत भी चोट लगती है, तो वो उस टाइपिंग एग्ज़ाम में हमें बार बार नासूर बन के हमारे आगे आएगी, जो कि हमें वहाँ पे कॉन्सनट्रेट नहीं करने देगी। ये वो सारी बातें हैं जो एक नॉर्मल रूटीन की है, हम इनको बहुत हल्के में लेते हैं, और यदि हम इनको सिर्फ एक दिन के लिए, 24 घंटे के लिए हम इन बातों पे अमल कर लें, तो हम अपने टाइपिंग टेस्ट को श्योर क्लियर करेंगे और अपनी सरकारी नौकरी के सपने को पूरा करेंगे, और अपने पेरेंट्स को भी आकर बता पाएंगे कि देखो जी, हमने भी अपना टाइपिंग टेस्ट अपनी मेहनत से क्लियर कर लिया। इसी आशा के साथ कि आप ये मेरी इन बातों को अवॉइड नहीं करेंगे, इनको मानेंगे, मैं राहत इंस्टीट्यूट की तरफ से तहे दिल से आप सभी को फिर एक बार बेस्ट ऑफ लक कहता हूं, और आप अपना अच्छे से अच्छा रिजल्ट लेकर आए, और इस वीडियो को एक बार ज़रूर देखें और अपने दोस्तों के साथ जिन्होंने टाइपिंग टेस्ट देना है उनके साथ शेयर जरूर करें। धन्यवाद।